दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल दीपक टेक में। आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे बहुत ही बढ़िया कमाल की चीज़ें। दोस्तों आप देख सकते हैं स्क्रीन पर क्लासिक वायरलेस एयरबड जिसका मॉडल नंबर है ERBT209। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, बने रहिए, वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों एक बार फिर से नमस्कार है आपका। अरे कहना क्या चाहते हो? हमारे YouTube चैनल में आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया कमाल की चीज़ लाया हूँ मैं आपके लिए। ईयर ओनिक्स क्लासिक वायरलेस ईयरबड्स और इसका बैकअप है 35 आवर्स। इसके फीचर की बात करें, सबसे पहले तो कलर की बात कर लेते हैं। कलर 3 कलर में आता है, वाइट, ब्लैक, ब्लू, सफ़ेद, काला, नीला। और प्रोडक्ट की जो रिक्वायरमेंट या जो भी मैनुअल रहती है, क्या क्या चीज़ें, सर्च नेम क्लासिक, चार्जिंग टाइम अप टू 2 आवर्स करना है दोस्तों, और बैकअप 35 आवर्स, टॉक टाइम अप टू 40 आवर्स, स्टैंड बाई टाइम है 200 आवर्स दोस्तों, और वर्जन है 5.3। देख रहा है विनोद, अंग्रेजी बोल बोल के कैसे बात को घुमाया जाता है। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया एयरबड्स है। अब इसका करते हैं हम हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू। सबसे पहले हम, वाह, बहुत ही शानदार तरीके से ओपन हुआ दोस्तों। देख सकते हैं कितनी अच्छी पैकिंग दी है। और यहाँ क्या चीज़ दी है, एक्स्ट्रा बेस विद साउंड क्लैरिटी, प्रीमियम लुक विद ग्लॉसी फिनिश, फास्ट ब्लूटूथ पेयरिंग और TWS विद टच सेंसर। और दोस्तों देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये क्या है दोस्तों, ये तो फ्रंट का था, ओपन ऐसा होगा। टेप जरूर खोलना पड़ेगा, इसके अंदर टेप नहीं खोलना पड़ेगा, लेकिन कंपनी भी अपने से ज़्यादा समझदार है। ये देखिए दोस्तों, ये हमने खोली टेप और ये निकाल ब्लूटूथ, और ये करेंगे हैप्पी बर्थडे। वाह, बहुत ही कमाल की चीज़ देखने को मिली दोस्तों, देख सकते हैं। आप देख सकते हैं केबल चार्जिंग के लिए टाइप सी, बहुत बढ़िया, हर जगह उपलब्ध होती है। और ये देखिए केस, ईयर ओनिक्स, और ये आपके प्रीमियम एयरबड्स जो कंफर्टेबल भी है। साउंड क्लैरिटी बहुत बढ़िया है दोस्तों इसकी, देख सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।